दोस्तों, एक दिन मेरा एक दोस्त मुझे मिलने मेरे घर पर आया और उसने देखा कि मैं टाटा स्काई यूज़ करता हूँ और उसने मुझे बताया कि वो भी टाटा स्काई यूज़ करता है। लेकिन उसके घर पर टाटा स्काई पर एक प्रॉब्लम है। जब भी वो टीवी ऑन करता है तो टीवी ऑन होने के बाद जो वॉल्यूम का लेवल होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है। तो जब भी वो टीवी ऑन करता है हर बार वॉल्यूम का लेवल ज़्यादा होता है और हर बार टाटा स्काई का रिमोट लेकर उसे वॉल्यूम को कम करना पड़ता है। तो उसने मुझे बताया कि राकेश भाई, इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। तो मैंने उसे एकदम ईजी तरीके से बताया कि इस प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको भी बता देता हूँ कि इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं, सेट टॉप बॉक्स वॉल्यूम लेवल को हम किस तरह से सेट कर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राकेश और स्वागत है आपका यूनिवर्स ऑफ राकेश यूट्यूब चैनल में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं अभी टीवी ऑन करता हूँ। दोस्तों, टीवी ऑन हो चुका है और दोस्तों अब हम देखेंगे कि इसका जो वॉल्यूम लेवल है वो कितना है। देखिए, मैं यहाँ पे वॉल्यूम का बटन प्रेस कर रहा हूँ। ये देखिए वॉल्यूम का बटन। देखिए सिर्फ यहाँ पर सिर्फ 20% है। देखिए मतलब कम है। देखिए सिर्फ 20% तक यहाँ पे आवाज़ है। अगर दोस्तों आपको आवाज़ ज़्यादा चाहिए, कम चाहिए, इस तरह से देखिए इतना आपको रखना है तो आप इसे सेट कर सकते हैं। तो सेटिंग करने के लिए आपको ये जो सेटिंग बटन है उसे हम प्रेस करेंगे। यहाँ पर जो सेटिंग्स बटन है उस पर हम क्लिक करेंगे। दोस्तों, सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो नीचे ऑप्शन है यूज़र सेटिंग, इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे और इसके बाद हम आएंगे साउंड सेटिंग पर। जहाँ पर साउंड सेटिंग्स, ओके करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने जो सेट टॉप बॉक्स का वॉल्यूम लेवल है वो कितना रखा है। तो जब भी टीवी ऑन होता है तो इसी वॉल्यूम लेवल पर आवाज़ होती है। तो अगर आपको ज़्यादा बड़ा नहीं है, आपको यहाँ पर कम रखनी है तो आप कम रख सकते हैं, या ज़्यादा रखना है तो आप इस तरह से जो सिलेक्ट के बाजू में बटन है इस तरह से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए आपको कम करना है तो आप लेफ़्ट साइड का बटन प्रेस करके कम कर सकते हैं। ये देखिए, तो इस तरह से दोस्तों आप इस साउंड लेवल को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल इसे 30% रखता हूँ और इसके बाद सेव सेटिंग पर क्लिक करेंगे, जो कि यहाँ पर है। हमें सेटिंग सेव करने के लिए ब्लू बटन प्रेस करना होगा। ये वाला बटन हमें प्रेस करना होगा। तो इस तरह से ये सेटिंग, तो दोस्तों इस तरह से ये सेटिंग सेट हो चुकी है। तो आप भी इस सेटिंग को कर सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो उन दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो टाटा स्काई यूज़ करते हैं।